ইয়ে দেখেছি। বাংলাদেশি কর্মী দেলোয়ার হোসেন ও মনির হোসেনের সঙ্গে খুব ভালো সম্পর্ক সৌদি মালিক আবু নাসেরের। সম্পর্কটা এতটাই আস্থা বিশ্বাস আর ভালোবাসার যে সবাইকে চমকে দিয়ে কর্মীর বাড়ি ময়মনসিংহের ত্রিশালে চলে এসেছেন আবু নাসের। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं एहसान खान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन विद एहसान। मैं उम्मीद करता हूं आप जहां भी होंगे एंजॉय करते होंगे, मज़े में होंगे और फिट फाट होंगे। व्यूअर्स, बहुत ही अहम वीडियो है, बहुत ही मैं कहता हूं बांग्लादेशियों के लिए ये प्राउड मोमेंट कि एक ऐसी स्टोरी जो सुनकर आपको भी फ़ख्र होगा कि जनाब जद्दा के बड़े बिजनेसमैन कम्युनिटी से उनका ताल्लुक़ है अबू नासर साहब। ये सऊदी अरेबिया के ही सिटीज़न हैं, सऊदी शहरी हैं। ये जनाब बांग्लादेश में आए हैं, मेमन सिंह डिस्ट्रिक्ट है बांग्लादेश का, उसका एक विलेज है त्रिशल, वहाँ पर आए हैं जनाब। वो मिलने किसको आए हैं, जो उनके पास दो लोग काम करते थे, कई सालों से काम कर रहे हैं, यानी उनका जो घर है, उनका जो बंगला, उसका वो लुक आफ्टर करते हैं, उसको देखभाल करते हैं और कई सालों से हैं। वो कह रहे हैं कि मैं इसलिए बांग्लादेश में आया हूँ, अब जो मेरे पास लोग काम करती हैं मेमन सिंह डिस्ट्रिक्ट के जो लोग हैं बांग्लादेशी, क्योंकि मेरे साथ बड़े लॉयल हैं, ऑनेस्ट हैं, ईमानदारी बड़ी है इनकी और ये वफादारी इस लेवल की है कि मुझे कभी भी ये नहीं हुआ कि ये जनाब मैंने इनको मुलाजम के तौर पे रखा हुआ है, मेरे घर में ये नौकरी करते हैं, बल्कि इतना ज़्यादा इन्होंने अपनायत दी, इतनी ज़्यादा इन्होंने हमारे साथ प्यार किया कि हमारा जो इनके साथ एक रिलेशन है, यानी रिश्ता जिसको कहते हैं, वो ऐसा चेंज हो चुका है, यानी बाप बेटे का जो रिश्ता होता है इस तरह हो गया है। तो वो इसके ऊपर जनाब हमारे पास एक बांग्लादेशी वीडियो है, उसकी चैनल की वीडियो है, वो हम देखेंगे पहले, फिर हम उसके ऊपर बात करेंगे। बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल एहसान रिएक्शन को सब्सक्राइब नहीं किया तो जनाब जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें, वीडियो को लाइक भी किया करें और कमेंट सेक्शन में आप अपनी फीडबैक हमें ज़रूर आगाह भी किया करें। अच्छा, ये वीडियो बहुत ही अहम है, आप इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और आपको भी फ़ख्र होगा, जो जो बांग्लादेशी इसको देख रहे हैं उनके लिए तो भाई वाकई बड़ी प्राउड की बात है। বাংলাদেশি কর্মী দেলোয়ার হোসেন ও মনির হোসেনের সঙ্গে খুব ভালো সম্পর্ক সৌদি মালিক আবু নাসেরের। সম্পর্কটা এতটাই আস্থা বিশ্বাস আর ভালোবাসার যে সবাইকে চমকে দিয়ে কর্মীর বাড়ি ময়মনসিংহের ত্রিশালে চলে এসেছেন আবু নাসের। আট দিনের সফরে বুধবার তিনি বাংলাদেশে এসে পৌঁছেছেন। মনির ছয় বছর আর তার বড় ভাই দেলোয়ার চার বছর আগে সৌদি আরবে যান। জেদ্দায় আবু নাসেরের বাড়ি দেখাশোনার দায়িত্ব পালন করেন তারা। সেখানে কাজ করতে গিয়ে মালিকের সঙ্গে দুই ভাইয়ের দারুণ সম্পর্ক গড়ে ওঠে। সেই ভালোবাসার টানে বাংলাদেশে আসেন আবু নাসের। তবে দেলোয়ার ও মনির এখন সৌদি আরবেই রয়েছেন। আবু নাসের বাংলাদেশে পা রাখলে বিমানবন্দর থেকে দেলোয়ারের স্বজনরা তাকে বরণ করে নেন। পরে ত্রিশালের মঠবাড়ি ইউনিয়নের মঠবাড়ি গ্রামে নিয়ে আসেন এই সৌদি নাগরিককে। সৌদি নাগরিক আবু নাসের মনের আনন্দে গ্রাম বাংলা ঘুরে দেখছেন, বড়শি দিয়ে পুকুর থেকে মাছ ধরছেন, গরু ছাগল হাঁস মুরগি পালন দেখে তিনি খুবই আনন্দিত, স্থানীয় বাজারে ঘুরে ঘুরে বিভিন্ন শাকসবজি কিনছেন, সব মিলিয়ে দারুণ খুশি আবু নাসের। অতিথির আনন্দ দেখে খুশি দেলোয়ার ও মনিরের পরিবারও। আমি একজন অশিক্ষিত মানুষের ছেলে, আমি নিজে অশিক্ষিত, আমার দুই ছেলে বাইরে থাকে, আমি তার উপলক্ষে আমি খুব গর্বিত, আমাদের মানে এই গ্রামও যে হ্যাঁ আমাদের বাড়িতে আসবে এটা আমি কোনো সময় কল্পনা করি না, আল্লাহ রহমতে আমার বাড়িতে আসছে, আমি এজন্য খুশি। মানে আমার পুকুরে মাছ আছে, মাছ তুলতেছে খাইতেছে, শাকসবজি তুলতেছে খাইতেছে, আমাদের রান্না করে যাইতেছে, আমাদের সহপরিবারের সাথে একসাথে আমরা বই খাইতেছি, ই করতেছি, এও খুব খুশি। বাংলায় কথা বলতে পারেন না সৌদি মালিক আবু নাসের, এ ব্যাপারে সহযোগিতা করছেন প্রবাসী দেলোয়ারের চাচা, আরবিতে কথা বলতে পারেন চাচা আব্দুল সাদ, দুভাষীর কাজ করতে পেরে তিনিও দারুণ উচ্ছ্বসিত। উনি সৌদি যার বাড়িতে আসছেন, উনি তার গোয়াল ঘরে যখন পানিটা পরিষ্কার করতে গেছে, সে নিজ হাতে ওই পাইপ ধরে নিজে পানি দেয়, বলে আমি দিই আমার হাতে দেন, এরকম দিয়েছে। ওই লাউ একটা হাতে নিয়ে কই ফটো তুলো দেশের বাইরে ফাটাই দিছে, পুকুরে মাছ ধইরা হাতে ধইরা কইছে সর ফটো তুলো, ফটো তোলার পরে এটা পাঠাই দিছে, বাজারে ঘোরাঘুরি কইরা এক দোকানে গেছে, এই দোকানের দৃশ্য দেখিয়া ওইগুলো ফটো উঠাইয়া তার স্ত্রী
স্ত্রী এবং সন্তান সন্ততির কাছে সেটা পৌঁছে দিতে যে আমি শান্তিপতি আছি, আমার অসুবিধা নেই, কোনো চিন্তা করো না। বাংলাদেশে এসে এখানকার মানুষের আতিথেয়তায় মুগ্ধ সৌদি মালিক আবু নাসের। কাল বেলার সঙ্গে কথা বলতে গিয়ে তিনি তার অনুভূতি ব্যক্ত করেছেন। বাংলাদেশ দেখতে যেমন সুন্দর, এখানকার মানুষগুলো তেমন ভালো। আমি যাদের কাছে এসেছি তাদেরকে নিজের পরিবারের সদস্যের মতোই মনে হচ্ছে। এই পরিবারের দুজন সদস্য আমার বাড়িতে কাজ করে, তাদেরকে আমি নিজের সন্তানের মতো ভালোবাসি। তারাও এবার আপনি এই ভিডিও দেখি ইয়াকিনান ওয়াকাইহি ইয়ে বড়ি মা কহতা হু কি বাত হ্যায়, বড়ি ফখর কি বাত হ্যায় বাংলাদেশিয়ো কে লিয়ে, ইয়ানি উনহোনে সৌদি কে দিল মে ঘর বানা লিয়া হ্যায় চাচা আব্দুল সাতার। और फिर वो उन्होंने देखा कि ये जो सऊदी आए हैं वो कह रहे हैं कि यार उनका जो आपस में एक रिश्ता है बाप बेटे जैसा हो गया, और उन्होंने जाके जिस तरह से वहाँ पे काम किया है बड़ी ही वफादारी के साथ, लॉयल्टी के साथ अपना वर्क वहाँ पे शो करवाया है, जिसकी वजह से अब जो सऊदी सिटीजन है वो उसने कहा कि यार ये तो देखें हमारे पास ही रहते हैं, बड़ी सालों से रह रहे हैं, हमारे घर में ही रहते हैं और हमारे घर को अच्छी तरह देखते भी हैं, सब काम भी करते हैं, लेकिन मैं अब क्यों ना उसका दिल किया। लेकिन अब वो कहते हैं ना जब मोहब्बत हो तो फिर इसी तरह लोग जाते हैं ना, वो कहाँ से चला, यानी सऊदी जो होते हैं इनमें बड़ा एटीट्यूड होता है और इनमें बड़े नखरे भी होते हैं, वे किसी को जल्दी मुँह ही नहीं लगाते। लेकिन मैं समझता हूँ कि बड़ी बात है कि वो एक सऊदी वहाँ से अबू नासर जो बड़ा बिजनेसमैन है, वो देखें जद्दा में उसका बड़ा बिजनेस है, वो अब आता है ट्रिशाल यानी मेमन सिंह जो डिस्ट्रिक्ट है बांग्लादेश का, वहाँ पर वो आपने वीडियो में देखा वो बैठा हुआ है, और जो मेहमान नवाजी भी आपको पता बांग्लादेशी बहुत ज़्यादा करते हैं। हमारे कुछ दोस्त गए उधर बांग्लादेश में, वो कहते हैं हम जिस शॉप पे कोई भी चीज़ परचेज करते थे वो हमसे पैसे ही नहीं लेते थे, वो कहते थे यार आप हमारे गेस्ट हैं, हम मेहमानों से पैसे नहीं लिया करते। तो मेरे ख्याल में ये भी बड़ा अच्छा मैं कहता हूँ कि उन्होंने एक उनका वो दूसरों के साथ उनका बिहेव यानी एटीट्यूड, ये देखे ना कौमें इसी तरह नहीं बड़ी बनती, यानी कौम एक कौम बनकर बांग्लादेशियों ने जिस तरह से दुनिया को दिखाया और जीरो से हीरो बने $18 के साथ, आपको ये मैं बता दूँ सिर्फ $18 थे बांग्लादेश के बैंक के अंदर जब वो आज़ाद हुआ है पाकिस्तान से। लेकिन फिर आज उसने बताया है कि उसके फॉरेन रिजर्व्स भी $35 बिलियन हैं और पाकिस्तान के अगर हम कंपेयर करें तो सिर्फ 4 से 5 बिलियन है, यानी वो कहाँ चला गया हम कहाँ हैं। लेकिन जनाब ये वीडियो आप देखें, इस वीडियो में आपको सबक मिलेगा कि बांग्लादेशी कितनी वफादार कौम है, बांग्लादेशी कितने मैं कहता हूँ कि आज सऊदी एक चला आ गया है बांग्लादेश में और उसको क्या ज़रूरत थी आने की, लेकिन उसको मजबूर कर दिया उसकी लॉयल्टी ने वफादारी ने। इससे पहले भी हम कई टॉपिक के ऊपर बात कर चुके हैं कि एक उसने सऊदी ने बांग्लादेशी के साथ अपनी बेटी की शादी करवा दी थी, यानी वो भी उसका मुलाजिम ही था, नौकर चाकर था, लेकिन उसने करवा दी उसके साथ शादी। वो कहता है जी मुझे महसूस ही नहीं होता कि ये बांग्लादेशी है, यानी ये हमारी सकाफत में हमारे कल्चर में हमारे नॉर्म्स वैल्यूज़ में इतना ज़्यादा रच गया है बस गया है हमारे अंदर, तो हमें फील ही नहीं होता कि ये बंगाली है ये अजमी है। देखे ना अरबी अजमी का कंसेप्ट तो होता है ना यार, लेकिन वो कह रहे हैं जी ऐसा कोई सीन नहीं है। तो खैर जी बड़ी बड़ी बढ़िया वीडियो थी, आपको भी बस कैसी लगी इसके बारे में आपने फीडबैक ज़रूर देना। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ एक बार फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।